हेलो एवरीवन, वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल। मैं आज आपको दिखाने वाली हूँ ज़ूडियो का मेकअप प्रोडक्ट्स। तो बहुत ज़्यादा वायरल हो रहे हैं और सबसे फेवरेट जो मेरा ये फर्स्ट प्रोडक्ट था ब्लश, बहुत ही प्यारा था, वो मैंने ले लिया था। फिर लिपस्टिक थी, देन ये वाली भी लिपस्टिक थी, इसमें 2 in 1 लिपस्टिक थी, 2 शेड्स थे इसमें। देन ये लिप मास्क था, ये पिंक वाला, एंड देन ब्लू में आई मास्क था। बहुत सारे स्किन के प्रोडक्ट्स थे जो मैं आपको इस वीडियो पे तो नहीं दिखा पाऊंगी, नेक्स्ट पार्ट में दिखाती हूँ क्योंकि 1 मिनट की शॉर्ट है इसमें। एंड देन ये है मेकअप पफ, ये बहुत अच्छा था। यहाँ पे बहुत सारे पेस्टल कलर के नेल पेंट्स थे जो बहुत ही अच्छी क्वालिटी की था, आप ये ले सकते हैं। देन ये यहाँ पे लिप लाइनर था, आई लाइनर था, काजल था, मस्कारा था, बहुत कुछ था दिखाने को, बट